राम राम सभी भाइयों ने। और आज मेरे पास एक दोस्त फोन लगाता है और वो बोल रहा था मेरे ट्रैक्टर नाले में फंस चुका है तो उसको निकालना है। तो उस भाई के ट्रैक्टर को निकालने के लिए मैं अपने होलैंड ट्रैक्टर को लेकर निकल जाता हूँ उसी जगह पे जहाँ पे उसने बुलाया था। और यहाँ पे आके देखा तो उस ट्रैक्टर में दो ट्रॉली फंसी हुई थी और इन दोनों ट्रॉलियों में बहुत ही ज्यादा वजन था। फिर मैं अपने होलैंड ट्रैक्टर से लगाता हूँ टोचन। फिर हम दोनों ट्रैक्टर इन ट्रॉली को खींचना शुरू करते हैं। और इस खेत में कीचड़ ज्यादा होने के कारण ट्रैक्टर सही से ताकत नहीं लगा पा रहे थे, लेकिन फिर भी हम दोनों ट्रैक्टरों ने इन दोनों ट्रॉली को निकाल दिया। तो फिर मिलता है अगली वीडियो में, जब तक के लिए सब्सक्राइब कर लो।